इस वीडियो में बात करने वाला है इत्रिफल उस्तुकुदुस के बारे में, जो एक यूनानी प्रोडक्ट जो सभी प्रकार की यूनानी कंपनियां बनाती है। तो यहाँ पे मैंने एक हमदर्द कंपनी का इत्रिफल उस्तुकुदुस लिया है, जो यहाँ पर 150 ग्राम की साइज़ में, जिसकी एमआरपी यहाँ पे 60 रुपये की। और दूसरा इत्रिफल उस्तुकुदुस जो 125 ग्राम की साइज़ में है, वो रेक्स कंपनी का है, जिसकी एमआरपी है 80 रुपये, वो है 80 रुपये का। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि मैंने 2 कंपनी का लिया है, और आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो। यहाँ पे न्यू शमा, दवाखाना तिब्बिया कॉलेज, देलवी कंपनी का, सदर कंपनी का, बहुत सारी यूनानी कंपनी आती है अच्छी, और सभी किसी कंपनी का भी ले सकते हो। पर आपको यहाँ पे ध्यान रखना, किसी भी ट्रस्टेबल कंपनी का होना चाहिए, जो जीएमपी सर्टिफाइड कंपनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख रहे हो, मैं हमेशा रेक्स और हमदर्द कंपनी लेता हूँ। तो हमारी जो यहाँ पे जिस शॉप पे हम यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं, हम यहाँ पे जो पेशेंट को देखते हैं, तो यहाँ पे हम हमदर्द और रेक्स कंपनी की ज़्यादा दवाई यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इसलिए हम वीडियो में हमदर्द और रेक्स कंपनी की ही दवाइयाँ लेते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि जो इत्रिफल उस्तुकुदुस है, वो किन किन समस्याओं में, किस किस समस्याओं में काम आता है, और यहाँ पे आपको कैसे सेवन करना है इसका, और साथ में आपको यहाँ पे क्या परहेज रखने हैं कि ये दवाई का जो रिजल्ट है वो अच्छे से अच्छा आ सके। तो इत्रिफल उस्तुकुदुस का जो सबसे अच्छा जो काम रहता है, वो है पुराने नज़ले में। अगर आपको पुराना नज़ला है, काफ़ी सालों से अगर आपको नज़ला रहता है, तो यहाँ पे इत्रिफल उस्तुकुदुस आपके लिए बहुत अच्छा है। और नज़ले के कारण क्या होता है, लोगों के जो बाल है वो समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं, क्यों? वो जो बालों के जो उनमें एक हार्मोन होता है मेलानिन नाम का, वो जो हार्मोन उसमें कलर चेंज हो जाता है। तो ये जो आपके जो बालों की जो सियाई है उसको मेंटेन रखता है, और आपके जो बालों को है काला बनाए रखता है। अगर आपके बाल समय से पहले सफ़ेद हो गए हो, तो उनको भी ये ठीक करता है और वापस बालों को काला करने में मदद करता है। साथ में अगर आपके मस्तिष्क में किसी प्रकार की भी कोई भी गंदगी, अगर आपके दिमाग में कफ जमा हो गया है या किसी प्रकार की कोई समस्या है, तो उसको भी ये ठीक करता है। साथ में अगर आपकी आंतों के अंदर कोई, आंतों में, आमाशय में कोई भी समस्या है, अगर आपको खाना हजम नहीं होता है, अगर आपके आंतों के में गंदगी है, अगर आपको खाना भूख नहीं लगती है, या आपको पेट साफ़ नहीं होता है, तो यहाँ पे इत्रिफल उस्तुकुदुस उन समस्याओं में भी बहुत अच्छा काम करता है। और मैं आपको बता दूँ, अगर आपके बाल वाइट हो गए हों, उसके लिए अगर आप इत्रिफल उस्तुकुदुस का सेवन कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको कोर्स फौलाद लेना ज़रूरी है। आप कोर्स फौलाद भी ले सकते हो। कोर्स बोलते हैं उर्दू में, जो होती है टैबलेट। और यहाँ पे अगर आप चाहो तो ना कुस्ता फौलाद भी ले सकते हो। कुस्ता फौलाद पाउडर फॉर्म में आता है, तो वो आपको यहाँ पे चटनी में मिला लेना होगा। तो यहाँ पे आपको थोड़ा टफ रहेगा मिलाना, तो आप यहाँ पे कोर्स फौलाद ले लो। और यहाँ पे आपको 5 ग्राम इत्रिफल उस्तुकुदुस का सेवन करना है। और साथ में अगर आप यहाँ पे सफ़ेद बालों के लिए ले रहे हो, तो यहाँ पे आपको कोर्स फौलाद का भी एक गोली का सेवन करना है। अगर आप बालों के लिए नहीं ले रहे हो, अगर आपको नज़ले के लिए दूसरी समस्या के ले रहे हो, तो यहाँ पे आपको 5-5 ग्राम इत्रिफल उस्तुकुदुस का सेवन दिन में 2 बार करना है। सुबह नॉर्मल करना है, रात को सोते वक्त करना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर परहेज के तौर पे आपको यहाँ पे क्या परहेज करने हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप इसको नज़ले के लिए, जुकाम के लिए या बालों के लिए समस्या के लिए ले रहे हो, तो आपको यहाँ पे ठंडी चीज़ों का परहेज करना है। ठंडी चीज़ जो होती है, फ्रिज की चीज़, पानी हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गया, या जितनी भी आइसक्रीम जितनी भी ठंडी चीज़, उनका परहेज रखना है। अगर आप पेट के लिए या बालों के लिए किसी भी समस्या का, तो साथ में आपको तेज मिर्च मसाले, खटाई और बाहर की चीज़ों का भी परहेज रखना होगा। अगर आपको किसी प्रकार भी आपका कोई सवाल है, या कोई भी आपको किसी दूसरी मेडिसिन के बारे में जानना है, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछो, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। बाय बाय।